चैनल। आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छा हूँ। मेरा फर्स्ट व्लॉग है और चलते हैं। वैसे ऑफिस आया था, ऑफिस में बस ये सामान लेके जाना है, मेडिसिन है, ये मेडिकल स्टोर देनी है पालमपुर में। पालमपुर चलते हैं और लाते हैं तो चलते हैं गाइस। ये हमारी बैटमैन है, बैटमैन दिखा देता हूँ आपको मैं अपनी बैटमैन। चलेंगे हम पालमपुर, चलते हैं। पता नहीं आपको मेरी आवाज़ कैसी आ रही होगी, बहुत अच्छी आ रही होगी। पहाड़ हमारे धौलाधार के पहाड़ है। देख सकते हो आप।
रुकेंगे। गोपालपुर पहुंच गए। गोपालपुर जू। बात कर ले। अक्की भाई Tracks. चलते हैं और एंड करते हैं लोग को। लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना। टेक केयर गाइस, बाय बाय। तो हेलो गाइस, ये देखो पीप। नहीं ब्याह जाना नहीं, गोप्रो लगाएगा ना, हेलमेट लेके शूट करता।